कि छोटी सी जिंदगी हर बात में खुश रहो। जो चेहरा पास न हो उसकी आवाज में खुश रहो। कोई रूठा हो आपसे उसके अंदाज में खुश रहो। जो लौट के नहीं आने वाले उनकी यादों में खुश रहो। कल किसने देखा है अपने आज में खुश रहो। अपने आज में खुश रहो। अपने आज में खुश रहो। किसी कवि ने लिखा है कि माना हालात प्रतिकूल है, रास्ते पर बिछे शूल है, रिश्ते पे जम गई धूल है, पर तू खुद अपना अवरोध न बन, तो उठ खुद अपनी राह बना। माना सूरज अंधेरे में खो गया है, पर रात अभी हुई नहीं, ये तो प्रभात की बेला है। तेरे संग है उम्मीदें, किसने कहा तू अकेला है। तो खुद अपना विहान बन, तो खुद अपना विधान बन। सत्य की जीत ही तेरा लक्ष्य हो, अपने मन का धीरज तू कभी न खो। रण छोड़ने वाले होते हैं कायर, तू तो परमवीर है। तू युद्ध कर, तू युद्ध कर, तू युद्ध कर। इस युद्ध भूमि पर तू अपनी विजय गाथा लिख। जीत कर ये जंग तू बन जा वीर अमिट। तू खुद सर्व समर्थ है, वीरता से जीने का ही कुछ अर्थ है। तू युद्ध कर, बस युद्ध कर, युद्ध कर। थैंक यू दोस्तों। विनोद तांबे जी की कविता है कि हर पल है जिंदगी का उम्मीदों से भरा, हर पल को बाहों में अपनी भरा करो। किस्तों में मत जिया करो, सपनों का है ऊंचा आसमान, उड़ान लंबी भरा करो। गिर जाओ तुम कभी फिर से खुद उठा करो, हर दिन में एक पूरी उम्र जी भर के तुम जिया करो। किस्तों में मत जिया करो। आए जो गम के बादल कभी हौसला तुम रखा करो। हो चाहे मुश्किल कई मुस्कान तुम बिखेरा करो। हिम्मत से अपनी तुम वक्त की करवट बदला करो। जिंदा हो जब तक तुम जिंदगी का साथ ना छोड़ा करो। किस्तों में मत जिया करो। थोड़ा पाने की चाह में सब कुछ अपना ना खोया करो। औरों की सुनते हो कुछ अपने मन की भी किया करो। लगा के अपनों को गले गैरों के संग भी हंसा करो। किस्तों में मत जिया करो। मिले जहां जब भी जो खुशी फैला के दामन बटोरा करो। जीने का हो अगर नशा हर घूंट में जिंदगी को पिया करो। किस्तों में मत जिया करो। किस्तों में मत जिया करो। थैंक यू दोस्तों। नरेंद्र वर्मा जी की कविता है कि तुम मन की आवाज सुनो, जिंदा हो ना शमशान बनो। पीछे नहीं आगे देखो, नई शुरुआत करो। मंजिल नहीं कर्म बदलो, कुछ समझ न आए तो गुरु का ध्यान करो। तुम मन की आवाज सुनो। लहरों की तरह किनारों से टकराकर मौत लौट जाना फिर से सागर। साहस में दम भरो फिर से, तुम मन की आवाज सुनो। सपनों को देखकर आंखें मत बंद करो, कुछ काम करो। सपनों को साकार करो, तुम मन की आवाज सुनो। इम्तिहान होगा हर मोड़ पर, हार कर मत बैठ जाना किसी मोड़ पर। तकदीर बदल जाएगी अगले मोड़ पर, तुम अपने मन की आवाज सुनो। तुम अपने मन की आवाज सुनो। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि चुपके चुपके मन ही मन में खुद को रोता देख रहा हूँ। बेबस होके अपनी माँ को बूढ़ा होता देख रहा हूँ। रचा है बचपन की आंखों में खिला खिला सा माँ का रूप। जैसे जाड़े के मौसम में नरम गरम मखमल सी धूप। धीरे धीरे सपनों के इस रूप को खोता देख रहा हूँ। बेबस होके अपनी माँ को बूढ़ा होता देख रहा हूँ। छूट छूट गया है धीरे धीरे माँ के हाथों का खाना भी। छीन लिया है वक्त ने उसकी बातों भरा खजाना भी। घर की मालकिन को घर के कोने में सोता देख रहा हूँ। चुपके चुपके मन ही मन में खुद को रोता देख रहा हूँ। बेबस होके अपनी माँ को बूढ़ा होता देख रहा हूँ। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने कहा है कि पूछा जो मैंने एक दिन खुदा से, अंदर मेरे ये कैसा शोर है। हंसा मुझ पर फिर बोला चाहते कुछ और थी,
पर तेरा रास्ता कुछ और है। रूह को संभालना था तुझे, पर सूरज संवारने पर तेरा जोर है। खुला आसमान चांद तारे चाहत है तेरी, पर बंद दीवारों को सजाने पर तेरा जोर है। सपने देखता है खुली फिजाओं के, पर बड़े शहरों में बसने की कोशिश पुरजोर है। थैंक यू दोस्तों। अमिताभ बच्चन जी ने लिखा है कि गिरना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है। बढ़ते हैं जब हाथ उठाने को, अपनों का पता चलता है। जिन्हें गुस्सा आता है वो लोग सच्चे होते हैं। मैंने झूठों को अक्सर मुस्कुराते हुए देखा है। सीख रहा हूं मैं भी मनुष्यों को पढ़ने का हुनर। सुना है चेहरे पे किताबों से ज़्यादा लिखा होता है। थैंक यू दोस्तों। गिरीश पंकज ने लिखा है कि आज ईद है, आओ सबको गले लगाओ, आज ईद है। सेवई खाओ और खिलाओ, आज ईद है। बैर न कोई दिल में पालो मेरे भाई, दुश्मन को भी पास बुलाओ, आज ईद है। कोई एक त्योहार किसी का नहीं रहे अब, सारे बढ़कर इसे मनाओ, आज ईद है। रोजे रख कर हुई इबादत, देखो भाई सुबह शाम केवल मुस्कुराओ, आज ईद है। ईद दिवाली होली सब त्योहार हमारे, पागल दुनिया को समझाओ, आज ईद है, आज ईद है, आज ईद है। थैंक यू दोस्तों। नरेंद्र वर्मा जी की कविता कि राह में मुश्किल होगी हजार, तुम 2 कदम बढ़ाओ तो सही। हो जाएगा हर सपना साकार, तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। मुश्किल है पर इतना भी नहीं कि तू कर ना सके। दूर है मंजिल लेकिन इतना भी नहीं कि तू पा न सके। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। एक दिन तुम्हारा भी नाम होगा, तुम्हारा भी सत्कार होगा। तुम कुछ लिखो तो सही, तुम कुछ आगे बढ़ो तो सही। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। सपनों के सागर में कब तक गोते लगाते रहोगे? तुम एक राह चुनो तो सही, तुम उठो तो सही, तुम कुछ करो तो सही। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। कुछ ना मिला तो कुछ सीख जाओगे, जिंदगी का अनुभव साथ ले जाओगे। गिरते पड़ते संभल जाओगे, फिर एक बार तुम जीत जाओगे। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। किसी कवि ने लिखा है कि वो बचपन भी कितना सुहाना था, जिसका रोज एक नया फसाना था। कभी पापा के कंधों का तो कभी माँ के आंचल का सहारा था। कभी बेफिक्रे मिट्टी के खेल का तो कभी दोस्तों का साथ मस्ताना था। कभी नंगे पांव वो दौड़ का तो कभी पतंग ना पकड़ पाने का पछतावा था। कभी बिन आंसू रोने का तो कभी बात मनवाने का बहाना था। सच कहूँ तो वो दिन ही हसीन थे, ना कुछ छिपाना और दिल में जो आए बताना था। वो बचपन भी कितना सुहाना था, वो बचपन भी कितना सुहाना था, वो बचपन भी कितना सुहाना था। किसी कवि ने लिखा है कि काश जिंदगी सचमुच किताब होती, पढ़ सकता मैं कि आगे क्या होगा, क्या पाऊंगा मैं और क्या दिल खोएगा। कब थोड़ी खुशी मिलेगी, कब दिल रोएगा। काश जिंदगी सचमुच किताब होती, फाड़ सकता मैं उन लम्हों को जिन्होंने मुझे रुलाया है। जोड़ता कुछ पन्ने जिनकी यादों ने मुझे हंसाया है। खोया और कितना पाया है, हिसाब तो लगा पाता कितना कि काश जिंदगी सचमुच किताब होती। वक्त से आंखें चुरा कर पीछे चला जाता, टूटे सपने को फिर से अरमानों से सजाता। कुछ पल के लिए मैं भी मुस्कुराता, काश जिंदगी सचमुच किताब होती। काश जिंदगी सचमुच किताब होती। काश जिंदगी सचमुच किताब होती। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि गुजर रही है जिंदगी ऐसे मुकाम से, अपने भी दूर हो जाते हैं जरा से जुकाम से।
तमाम कायनात में एक कातिल बीमारी की हवा हो गई। वक्त ने कैसा सितम ढाया कि दूरियां ही दवा हो गई। दोस्तों, आज सलामत रहे तो कल की सहर देखेंगे, आज पहरे में रहे तो कल का पहर देखेंगे। सांसों के चलने के लिए कदमों का रुकना जरूरी है। घरों में बंद रहना दोस्तों हालात की मजबूरी है। अब भी ना संभले तो बहुत पछताएंगे। सूखे पत्तों की तरह हालात की आंधी में बिखर जाएंगे। ये जंग मेरी या तेरी नहीं है, हम सबकी है। इसकी जीत या हार भी हम सबकी है। अपने लिए नहीं, अपनों के लिए जीना है। ये जुदाई का जहर दोस्तों घूट घूट पीना है। आज महफूज रहे तो कल मिल के खिलखिलाएंगे, गले भी मिलेंगे और हाथ में मिलाएंगे। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि साइकिल के पैडल मारते हुए हाँफते थे उस वक्त, कब गाड़ियों में घूमने लगे पता ही नहीं चला। हरे भरे पेड़ों से भरे हुए जंगल थे तब, कब हुए कंक्रीट कि पता ही नहीं चला। कभी थे जिम्मेदारी माँ बाप की हम, कब बच्चों के लिए हुए जिम्मेदार पता ही नहीं चला। एक दौर था जब दिन में भी बेखबर सो जाते थे, कब रातों की नींद उड़ गई पता ही नहीं चला। बनेंगे हम भी माँ बाप ये सोचकर कटता नहीं था वक्त, कब हमारे बच्चे बच्चों वाले हो गए पता ही नहीं चला। जिन काले घने बालों पर इतराते थे हम, कब उनको रंगना शुरू कर दिया पता ही नहीं चला। दर दर भटकते थे नौकरी की खातिर, कब रिटायर होने का समय आ गया पता ही नहीं चला। बच्चों के लिए कमाने बचाने में इतने मशगूल हुए हम, कब बच्चे हमसे हुए दूर पता ही नहीं चला। भरे पूरे परिवार में सीना चौड़ा रखते थे हम, कब परिवार हम दो पर ही सिमट गया पता ही नहीं चला। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि साइकिल के पैडल मारते हुए हाँफते थे उस वक्त, कब गाड़ियों में घूमने लगे पता ही नहीं चला। हरे भरे पेड़ों से भरे हुए जंगल थे तब, कब हुए कंक्रीट कि पता ही नहीं चला। कभी थे जिम्मेदारी माँ बाप की हम, कब बच्चों के लिए हुए जिम्मेदार पता ही नहीं चला। एक दौर था जब दिन में भी बेखबर सो जाते थे, कब रातों की नींद उड़ गई पता ही नहीं चला। बनेंगे हम भी माँ बाप ये सोचकर कटता नहीं था वक्त, कब हमारे बच्चे बच्चों वाले हो गए पता ही नहीं चला। जिन काले घने बालों पर इतराते थे हम, कब उनको रंगना शुरू कर दिया पता ही नहीं चला। दर दर भटकते थे नौकरी की खातिर, कब रिटायर होने का समय आ गया पता ही नहीं चला। बच्चों के लिए कमाने बचाने में इतने मशगूल हुए हम, कब बच्चे हमसे हुए दूर पता ही नहीं चला। भरे पूरे परिवार में सीना चौड़ा रखते थे हम, कब परिवार हम दो पर ही सिमट गया पता ही नहीं चला। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि नहीं बनाया किसी ने टाटा बिरला अंबानी, खुद ही बने हैं सब अपने सपनों के सौदागर। राह नहीं थी बनी बनाई, ना ही कोई बड़ा ज्ञानी, सबने करी है कड़ी मेहनत, फिर है मेहनत रंग लाई। एक पल में नहीं बनता सब कुछ, पल पल मेहनत करके सबने मंजिल है पाई। कल क्या होगा ना ध्यान दिया, बस काम किया। राह में मुश्किल उनके भी आई, मुश्किल था मंजिल को पाना,
बना दिया रास्ता, चल दिए बिना किसी की परवाह की। सुना है उन्होंने भी ताना बाना, लेकिन फितूर चढ़ा था कुछ पाने का। तोड़ दिया सबका भ्रम, कर दिया सपनों को साकार, ताना देने वाले ने ही हंसकर सत्कार किया। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि राह में चलते जाना है, मंजिल खुद ही पाना है। दूर दूर तक चलते बस चलते जाना है। रास्ते खुद ही बनाना है, आगे बढ़ते जाना है। दूर दूर तक चलते बस चलते जाना है। लक्ष्य भेद कर हमको आगे जाना है। सपने को पूरा करके हमें मंजिल पाना है। लाख मुसीबत आए कोई उस रास्ते से हटाना है। दूर दूर तक चलते बस चलते जाना है। थैंक यू दोस्तों। डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर जी लिखते कि हे दयानिधि, रथ रोको अब, क्यों प्रलय की तैयारी है। ये बिना शस्त्र का युद्ध है जो महाभारत से भी भारी है। नैना रोते रोते सूखे, अब नीर कहाँ इन आंखों में। परवाज पे जिनके गर्व बड़ा, अब जान कहाँ इन आंखों में। अपने भी साथ नहीं अपने, जंग जीवन से यूं जारी है। ये बिना शस्त्र का युद्ध है जो महाभारत से भी भारी है। हमने खुद को यूं बसा लिया वैज्ञानिकता की बाहों में। अवरोध खड़े कर दिए बड़े हर एक दूसरे की राहों में। धरती माता का दोहन तो कर लिया, गगन की अब बारी है। ये बिना शस्त्र का युद्ध है जो महाभारत से भी भारी है। जिन मुश्किल से गुजर रहे ये खेल हमारे अपने हैं। जीवन अनमोल बिका जिन पर, कुछ चंद सुखों के सपने। हर ओर तमस दिखता है अब, भय में हर रात गुजारी है। ये बिना शस्त्र का युद्ध है जो महाभारत से भी भारी है। कितने परिचित कितने अपने, कितने आखिर यूं चले गए। जिन हाथों में दौलत संबल, सब क्रूर काल से चले गए। हे राघव माधव मृत्युंजय, पिघलो ये अर्ज हमारी है। ये बिना शस्त्र का युद्ध है, ये बिना शस्त्र का युद्ध है, ये बिना शस्त्र का युद्ध है। थैंक यू दोस्तों। किशोर झा ने लिखा है कि शून्य में निहारते आसमान को देखकर भूल जाता हूं मैं अपनी परेशानी। तितलियों को फूलों की पंखुड़ियों पर बैठकर हवाओं के साथ लहराते देखकर भूल जाता हूं सारे तनाव। अविरल बहती नदियों को देखकर भूल जाता हूं सारे अवसाद। पहाड़ों पर चढ़कर दूर हरे भरे खेतों को आसमानी निगाहों से देखकर भूल जाता हूं सारे दर्द। झरनों से सरसरा कर नीचे आते पानी को देखकर भूल जाता हूं सारे कुंठा। लहराते सरसों के खेतों में हाथ फैलाकर खड़े होकर भूल जाता हूं सारे शिकवे। प्रकृति प्रदत्त वस्तुएं ऐसी करती हैं मेरा काउंसलिंग, जो एक मनोवैज्ञानिक नहीं कर पाता। प्रकृति प्रदत्त वस्तुएं इस तरह बढ़ाती हैं मेरा हौसला, बाधाएं रखती हैं ढाढ़स कि निरंतर चलना ही है जिंदगी। मस्ती में रहना ही है जिंदगी, वर्तमान को जीना ही है जिंदगी। सांसें जब तक हों खुश होकर जीना ही है जिंदगी। थैंक यू दोस्तों। सभी लोगों को बुद्ध पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। गौतम बुद्ध पर किसी कवि ने लिखा है कि जाना तय था मेरा, पर जब उसे देखता तो मैं ठहर जाता था। किस अवलंबन पर छोड़कर जाता उसे, जो मुझ में अपना सारा संसार देखती थी। फिर सहारा आ गया उसका पुत्र, जानता था अब उसमें व्यस्त हो जाएगी। जीवित रह पाएगी मेरे बिना भी अपने पुत्र के लिए। मैंने नहीं देखा अपने बेटे को,
शायद मन में डर था कहीं मोह न हो जाए। रात के अंधेरे में चुपचाप निकल गया था। बहुत भटकने पर मिल गया वो जिसकी खोज थी। वापस लौटा महल में तो उसको ढूंढती रही मेरी आंखें। सब आए मिलने, बस वही ना आए। माननी का मान भंग हुआ था ना। मैं स्वयं गया उसके महल में। जो देखा उसके लिए खुद को तैयार नहीं पाया था। साफ पर बहुत पुराने सादे वस्त्र में क्या वो मेरी ही यशोधरा थी? आइए सिद्धार्थ, पहली बार उसके मुंह से अपना नाम सुनकर चौंका था। मैं तो गौतम बनकर मिलने गया था। सिद्धि प्राप्त की है तो आप सिद्धार्थी हैं। इस संसार में जिसे अपना कह सकती हूं तो बस ये है मेरे पास। कहते हुए अपना 6 वर्षीय पुत्र को मेरे चरणों में डाल दिया। यही आपको अर्पण कर सकती हूं। निशब्द रह गया था मैं। सिर्फ उस बालक के सिर पर हाथ रख पड़ा था, बस। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि मैं यादों का किस्सा खोलूं तो कुछ दोस्त बहुत याद आते। मैं गुजरे पल को सोचूं तो कुछ दोस्त बहुत याद आते। अब जाने कौन सी नगरी में आबाद है जाकर मुद्दत से मैं देर रात तक जागूं तो कुछ दोस्त बहुत याद आते। कुछ बातें थी फूलों जैसी, कुछ लहजे खुशबू जैसे थे। कुछ दोस्त बहुत याद आते। मैं शहरे चमन में टहलूं तो सबकी जिंदगी बदल गई। एक नए सिरे में ढल गई। किसी को नौकरी से फुर्सत नहीं, किसी को दोस्तों की जरूरत नहीं। सारे यार गुम हो गए हैं, तू से तुम और आप हो गए हैं। मैं गुजरे पल को सोचूं तो कुछ दोस्त बहुत याद आते हैं। कुछ दोस्त बहुत याद आते हैं। कुछ दोस्त बहुत याद आते हैं। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि मुझे तो अंधेरों में चलना भी आता है। राह कितनी भी मुश्किल हो पर चलना भी आता है। कितने भी पत्थर बिछा दो तुम राहों में, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे गिरकर संभलना भी आता है। हम नहीं मानते कि ये सब किस्मत में लिखा था। इरादे के पक्के हैं, हमें किस्मत बदलना भी आता है। तुम्हें क्या लगता है हम यूं ही रेंगते रहेंगे जमीन पर? थोड़ी दम तो भरने दो हमें, उछलना भी आता है। तूने ये कैसे सोच लिया कि हम भी पत्थर दिल हैं तेरी तरह? ऐ तुम नजरें तो झुकाओ, हमें पिघलना भी आता है। थैंक यू दोस्तों। डॉक्टर बशीर बद्र ने लिखा है कि यूं ही बेसबब न फिरा करो, कोई शाम घर में भी रहा करो। वो गजल की सच्ची किताब है, उसे चुपके चुपके पढ़ा करो। कोई हाथ भी न मिलाएगा, जो गले मिलोगे तपाक से। ये नए मिजाज का शहर है, जरा फासले से मिला करो। अभी राह में कई मोड़ है, कोई आएगा कोई जाएगा। तुम्हें जिसने दिल से भुला दिया, उसे भूलने की दुआ करो। मुझे इश्तिहार सी लगती है ये मोहब्बतों की कहानियां। जो कहा नहीं वो सुना करो, जो सुना नहीं वो कहा करो। कभी हुस्ने पर्दा नशी भी हो जरा आशिकाना लिबाज में। जो मैं बन सवर के कहीं चलूं, मेरे साथ तुम भी चला करो। थैंक यू दोस्तों। अब्दुल कलाम सर ने एक बहुत ही अच्छी कविता लिखी है कि आज तू बिखरा है, एक रोज तू निखरेगा ही। ढला है जो आज सूरज, कल सुबह निकलेगा ही। माना तेरी मंजिल है इन लोहों की जंजीरों में है, पर तू तपेगा जब तेरी तपन से वो लोहा भी पिघलेगा। मंजिलों के रास्तों में कांटे तो सभी का है, पर तेरे अंदर जुनून है, तू कांटों पर चलेगा ही। माना आज तू बिखरा है, एक रोज तू निखरेगा ही। ढला है आज सूरज, कल सुबह निकलेगा ही। हवाएं विपरीत क्यों ना चले, तू कदम कदम बढ़ेगा ही।
तुझे है कल ये तैयार होना, तो आज तो गिरेगा ही। तेरी कोशिश देख हवाओं का रुख, एक रोज तो बदलेगा ही। माना आज तो बिखरा है, एक रोज तो निकलेगा। ढला है आज जो सूरज, कल सुबह निकलेगा। थैंक यू दोस्तों। शिवमंगल सिंह सुमन जी ने बहुत ही अच्छी कविता लिखी है कि गति प्रबल पैरों में भरी, फिर क्यों रहूं दर दर खड़ा, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना बड़ा। जब तक न मंजिल पा सकूं, जब तक मुझे न विराम है, चलना हमारा काम है, चलना हमारा काम है। कुछ कह लिया, कुछ सुन लिया, कुछ बोझ अपना बट गया। अच्छा हुआ तुम मिल गई, कुछ रास्ता ही कट गया। क्या राह में परिचय कहूं, राही हमारा नाम है, चलना हमारा काम है, चलना हमारा काम है। जीवन अपूर्ण लिए हुए, पाता कभी खोता कभी, आशा निराशा से घिरा, हंसता कभी रोता कभी। गति मति न हो अवरुद्ध, इसका ध्यान आठों याम है, चलना हमारा काम है, चलना हमारा काम है। थैंक यू दोस्तों। अमिताभ बच्चन जी ने कोरोना काल पे एक बहुत ही अच्छी कविता लिखी है, गुजर जाएगा, गुजर जाएगा। मुश्किल बहुत है मगर वक्त ही तो है, गुजर जाएगा, गुजर जाएगा। जिंदा रहने का ये जो जज्बा है फिर उभर आएगा, गुजर जाएगा, गुजर जाएगा। माना मौत चेहरा बदल कर आई है, माना मौत चेहरा बदल कर आई है, माना रात काली है, भयावह है, गहराई है। लोग दरवाजे पे रास्ते पे रुके बैठे हैं, लोग दरवाजे पे रास्ते पे रुके बैठे हैं। कई घबराए हैं, सहमे हैं, छिपे बैठे हैं। मगर यकीन रख, मगर यकीन रख, ये बस लम्हा है, तो पल में बिखर जाएगा। जिंदा रहने का ये जो जज्बा है फिर असर लाएगा। मुश्किल बहुत है मगर वक्त ही तो है, गुजर जाएगा, गुजर जाएगा। हरिवंश राय बच्चन जी ने बहुत अच्छी कविता लिखा है, बैठ जाता हूं मिट्टी पे अक्सर, क्योंकि मुझे अपनी औकात अच्छी लगती है। मैंने समंदर से सीखा है जीने का सलीका, चुपचाप से बहना और अपनी मौज में रहना। ऐसा नहीं है कि मुझ में कोई ऐब नहीं है, पर सच कहता हूं मुझ में कोई फरेब नहीं है। जल जाते हैं मेरे अंदाज से मेरे दुश्मन, क्योंकि एक मुद्दत से मैंने न मोहब्बत बदली है और न दोस्त बदले। एक घड़ी खरीद कर हाथ में क्या बांध ली, वक्त पीछे ही पड़ गया मेरे। सोचा था घर बनाकर बैठूंगा सुकून से, पर घर की जरूरतों ने मुसाफिर बना डाला। सुकून की बात मत करे ये गालिब, बचपन वाला इतवार अब नहीं आता। शौक तो माँ बाप के पैसों से पूरे होते हैं, अपने पैसों से तो बस जरूरतें ही पूरी हो पाती। जीवन की भाग दौड़ में क्यों वक्त के साथ रंगत खो जाती है, हंसती खेलती जिंदगी भी आम हो जाती है। एक सवेरा था जब हंसकर उठते थे हम, और आज कई बार बिना मुस्कुराए ही शाम हो जाती है। कितने दूर निकल गए रिश्तों को निभाते निभाते, खुद को खो दिया हमने अपनों को पाते पाते। लोग कहते हैं हम मुस्कुराते बहुत हैं, और हम थक गए दर्द छुपाते छुपाते। खुश हूं और सबको खुश रखता हूं, लापरवाह हूं फिर भी सबकी परवाह करता हूं। थैंक यू दोस्तों। दीप्ति नवल जी ने बहुत अच्छी कविता लिखी है कि पैदल चलें कुछ न कहें, अपनी अपनी तन्हाइयां लिए सवालों के दायरों से निकलकर, रिवाजों की सरहदों के परे हम यूं ही साथ चलते रहे, कुछ न कहें चलो दूर तक। तुम अपने माजी का कोई जिक्र न छेड़ो, मैं भूली हुई कोई नब्ज न दोहराऊं। तुम कौन हो मैं क्या कहूं, इन सब बातों को बस रहने दे। चलो दूर तक अजनबी रास्तों पर पैदल चले। थैंक यू दोस्तों।
किसी कवि ने लिखा है कि ताकत है अंदर तुझमें तो खुद में तू ये आज जगा, तू कर सकता है, कर लेगा, खुद में ये विश्वास जगा। जगा दे तेरे ख्वाब वो सारे, घुट घुट कर अंदर मर रहे, जगा दे अंदर की ज्वाला को जलने से जो डर रहे। जगा के सारे तंत्र मंत्र दिखा दे अपना जादू तू, समय जा रहा रेत की भांति कर ले उसको काबू तू। अब शांत बैठना छोड़ के तू तांडव कर, त्रिनेत्र जगा, सपनों को पूरा करने का फिर से तू विश्वास जगा। तू कर सकता है, तू कर लेगा, खुद में ये विश्वास जगा। ताकत है अंदर तुझ में तो खुद में तू ये आज जगा, तू कर सकता है, तू कर सकता है, तू कर सकता है। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि उफान ले रहा है पानी, तेज नदी की धार है, इस किनारे बैठा तू नाव है पतवार है। सोच ये कि क्या करूं, नाव उतारूं पानी में, चुनौती न स्वीकार करूं तो धिक्कार है इस जवानी में। देख लहरी हंस रहा, देख तेरी बेबसी, तू दिखा दे उस लहर को तेज अंतर मन बसी। ये तूफान है एक छलावा, तेरे आगे कुछ नहीं, न किसी से डरने वाला, बढ़ता जा तू रुक नहीं। उतर गए जो तुम रण में, रण जीत के आना तुम, चाहे तूफान तेज आए अब नहीं घबराना तुम। जो कोई न कर सका वो तुमको कर जाना है, सीना ठोक के दुनिया को नाम तेरा बतलाना है। ललकार भर के आगे बढ़, मंजिल तेरी उस पार है, उफान ले रहा है पानी, तेज नदी की धार है। थैंक यू दोस्तों। किसी कवि ने लिखा है कि उलझनों और कश्मकश में उम्मीद की ढाल लिए बैठा हूं, ये जिंदगी तेरी हर चाल के लिए मैं दो चाल लिए बैठा हूं। लुफ्त उठा रहा हूं मैं भी आंख मिचौली का, मिलेगी कामयाबी हौसला कमाल लिए बैठा हूं। चल मान लिया 2-4 दिन नहीं मेरे मुताबिक, गिरेबान में मैं अपने ये सुनहरा साल लिए बैठा हूं। ये गहराइयां, ये लहरें, ये तूफान तुम्हें मुबारक, मुझे क्या फर्क, मैं कश्तियां और दोस्त बेमिसाल लिए बैठा हूं। थैंक यू दोस्तों। कवि संदीप जी ने लिखा है कि सहली कितनी यातना, पर कर्तव्य सर्वोपरि रखा, त्यागशील संकल्प को जिस तरह जीवित रखा। बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष हो। कल मुकुट जिस पर साजना था, अब उसे सब कुछ त्यागना था। निर्णयों के द्वंद से एक बालपन का सामना था, वचन भी था थामना, आदेश भी था मानना। तब इस तरह सोचो स्वयं को धर्म पर तुम रख सकोगे। बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष हो। प्रजा तो बस राम की थी, दुनिया उसे तो जप रही थी, वचन ही था तोड़ देता, धर्म ही था छोड़ देता। पर पीढ़ियां क्या सीख लेंगी, राम की चिंता यही थी। वो छिन्न रहा एक क्षण में सब कुछ। सोचो एक क्षण क्या करोगे। बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष हो। केवट न जाने क्या किया था, सौभाग्य जो उसको मिला था, राम से ही तारने को राम से ही लड़ गया था। कुलवंश उसके तर रहे थे, सब राम अर्पण कर रहे थे। जब सब कुछ हो बिखरा हुआ, तुम सहज कब तक सह सकोगे। बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष हो। है याद वो घटना तुम्हें, जब राम थे वनवास में, सिया थी हर ली गई थी, था कौन उनके साथ। कुटी जब सूनी पड़ी थी, 2 भाई और विपदा पड़ी थी। बोलो बोलो ऐसे मोड़ पर तुम धैर्य कब तक रख सकोगे।
बोलो, कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष? वो तो स्वयं भगवान था, पर कहां उसमें मान था? किरदार भी ऐसा चुना जिसमें सिर्फ बलिदान था। मर्यादा के प्राण थे, रघुवंश के अभिमान थे। श्री राम के अध्याय से एक पृष्ठ हासिल कर सकोगे, बोलो, कहां तक टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष? व्यथा इतनी ही नहीं है, कथा इतनी ही नहीं है, कुछ शब्द उनको पूर्ण कर दे। राम वो गाथा नहीं जब तपे संघर्ष में, तब हुए उत्कर्ष में। क्या तुम ऐसी प्रेरणा पीढ़ियों के बन सकोगे? बोलो, कहां तक तुम टिक सकोगे यदि राम सा संघर्ष?